कभी सोचा है कि चिड़िया की ऐसी क्या मजबूरी होती है कि वो सिगरेट इकट्ठा करती है। अब ये मत सोचना दो चिड़िया बैठकर सुट्टा मारती होगी, क्योंकि वो मैं मारता हूँ। दरअसल सिगरेट में निकोटीन और अदर केमिकल्स मौजूद होते हैं जो नेचुरल पेस्टिसाइड्स की तरह काम करते हैं। इसीलिए चिड़िया हर उस शख्स पर नजर रखती है जो सिगरेट पीता है, और फिर जैसे ही वो सिगरेट बट को फेंकता है, चिड़िया उसे उठाकर अपने घोंसले में ले जाती है ताकि सिगरेट के केमिकल्स घोंसले में पनपने वाले पैरासाइट्स को खत्म कर दे और उसके बच्चे बीमार न हो। और इसीलिए ही तो मैं सिगरेट पीता हूँ, ताकि चिड़िया को सिगरेट ढूंढने में आसानी हो।